बच्चे बाबूजी कोई 6 लड़का है 6 लड़कियाँ हैं, कोई अपंग है, किसी को मुर्गी आती है, तो हमारे रहने वाली जगह वहाँ है साथ नहीं और वहाँ पर हम नीचे नहीं तो मैं फार्म पर आता मकान का मकान नहीं 3 दफ़े आगे साहब गाँव के अंदर 4 से मकान बना दिया। मेरा नाम सरपंच खिलाफ है साहब, मेरा कलेक्टर चले जाएगा तो भी नहीं बनूंगा, मुसलमान चले जाएगा तो भी नहीं बनूंगा। क्या बता भी जमीनों को क्वेश्चन नहीं करता क्या करता यार, मेरे पौधा रूपड़ा लग गया साहब, मेरे थोड़ी चीज़ें अच्छा बच्चा सामने देखो, सामने इधर देखो, कहाँ के रहने वाले हो आप? खीरिया गांव खीरिया सरवार के पास। अच्छा। खीरिया है साहब, सरपंच का नाम है सुरेंद्र सिंह ठाकुर सरपंच साहब। सामने देखिए, सामने साहब है सुरेंद्र साहब। मैं चाहता हूँ मेरे को इसको 12 महीने के हो गया, आज बढ़ूंगा कल चेयर भी 3 बार आ गया, सबका डाल दिया, सबका मकान हो गया। अब मैं बारिश के अंदर हूँ, जो मीटिंग आती है जिसमें पानी लाइट पर ये पानी पीने का फार्म भरता हूँ, मैं इसको फेंक के फेंक देता, लाइट आती है तो लाइट को बंद कर देता। फिर हमारे 20 आदमी है साहब, मेरे पोता पोती मेरे लड़के 6 तो लड़का 6 लड़कियाँ साहब मेरे। यार ये अपंग है, इसको पेंशन नहीं मिलती है साहब, अपंग है साहब, इसको पेंशन करता तो देता नहीं। यार हमारी पेंशन भराते तो भी कागज लेके रख देता, करके फेंक देता साहब, तो हमारे गरीब आदमी सहायता बन जाए साहब। मेरा अभी आप यहाँ कलेक्ट्रेट पर आए हैं? मैं कलेक्टर से पास आया हूँ मिलने के लिए, बात करी को लेकर लिए। हाँ। तो साहब कलेक्टर साहब ने कल कागज लेके आया, फोटो लेके आया, मेरा मकान में चाबी दब गया, मकान डस गया, पानी भरा साहब। आज सर तो अभी आपसे कलेक्टर साहब से मुलाकात की, कुछ बोला कलेक्टर ने? कलेक्टर साहब मिलने नहीं दिया, अभी मिलने नहीं दे रहे आपको? अच्छा बरासी बोल दिया बाहर बैठ जाए। अच्छा साहब ठीक है, आपका नाम बताओ। मेरा नाम देवा साहब, देवा। ठीक है। हजरत ख्वाजा मुइनुद्दीन हसन चिश्ती की दरगाह की झालरा बावड़ी में अचानक एक नशेड़ी कूद पड़ा। दरगाह कमेटी कर्मचारियों को जब पता चला तो उन्होंने फौरन नशेड़ी को झालरे से बाहर निकाला। नशेड़ी के कूदने पर उसके कुछ चोटें भी आई हैं। दरगाह कमेटी स्टाफ ने नशेड़ी को दरगाह थाने के सुपुर्द कर दिया। नशेड़ी इतना नशे में था कि लोगों के संभालने पर भी संभल नहीं रहा था। दरगाह थाना पुलिस ने नशेड़ी सिराज से पूछताछ कर इलाज के लिए अजमेर जेएलएन हॉस्पिटल भेज दिया है, जिसकी जानकारी देते हुए दरगाह थानाधिकारी हेमराज ने बताया। कौन है, कहाँ का है? अभी सूचना मिली थी कि वो कुंड में कोई लड़का कूद गया, जिसके संबंध में ड्यूटी ऑफिसर पहुंचा था। ये पता चला कि कोई सिराज नाम का नशेड़ी है जो कूद गया था, उसको सुरक्षित निकाल लिया गया और हॉस्पिटल रवाना कर दिया गया। कुछ चोट आई इसको? कुछ छोटी मोटी चोट बता रहे हैं, लेकिन तुरंत उसको हॉस्पिटल भेज दिया गया, जैसी स्थिति होगी पता चल जाएगा। नशेड़ी? हाँ, वो नशे की प्रवृत्ति का होता है।
अजमेर से ऑस्ट्रेलिया घूमने के लिए गए एक युवक के साथ $2100 की ऑनलाइन ठगी होने का मामला सामने आया है, जिसकी भारतीय मुद्रा में कीमत 1,68,000 रुपये आंकी गई है। पीड़ित श्रीनगर रोड निवासी अतुल यादव ने बताया कि वह अपनी पत्नी के साथ ऑस्ट्रेलिया गया था। जाते वक्त उसके पास $3100 मौजूद थे, जिनमें से उसने करीब $100 की खरीदारी ऑस्ट्रेलिया में की थी। वह जब भारत लौटा तो उसके खाते में $2100 जमा थे, लेकिन यहाँ पहुँचते उसका खाता जीरो बैलेंस हो गया। उसने जब बैंक से जानकारी ली तो पता चला कि ऑस्ट्रेलिया के रोजलैंड में $2100 की ऑनलाइन खरीद हुई है। अलवर गेट थाना पुलिस ने पीड़ित की शिकायत पर अज्ञात ठग के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। मैं 19 जून से लेके 2 जुलाई तक अपनी पत्नी के साथ ऑस्ट्रेलिया घूमने गया था। मैं एक कोटक बैंक का मल्टी करेंसी कार्ड लेकर अपने साथ गया और वहाँ पर लगभग 29 तारीख को मेरे पास एक फ़ोन आता है कि आप लगातार कुछ पैसा विड्रॉल कर रहे हैं क्या, कैश। उस समय मैं गाड़ी चला रहा था, तो मैंने कहा कि मैं तो कोई इस तरह से मैंने कोई ट्रांजैक्शन नहीं किया है, मैं तो कार चला रहा हूँ यहाँ पे। तो उन्होंने कहा कि नहीं, आपके अकाउंट से लगातार कैश विड्रॉल हो रहा है किसी ATM से, तो क्या ये पैसा आप विड्रॉल कर रहे हैं? मैंने कहा मुझे इसकी जानकारी नहीं है। फिर बैंक वालों ने कहा कि आप चेक कीजिए, आपके पास SMS आया हुआ। तो मैंने गाड़ी रोक के चेक किया तो मेरे पास बैंक से 6 SMS आए थे, जिनसे लगभग $2200 US मेरे अकाउंट से किसी ने कैश विड्रॉल कर लिया। इसकी कीमत कितनी होगी डॉलर की? लगभग $2.25 लाख रुपए। तो आप मुकदमा दर्ज कराया आपने? हाँ, मैंने अलवर गेट जो मेरा थाना है वहाँ पे मुकदमा दर्ज कराया है। मैं इसके लिए संबंधित थाने ऑस्ट्रेलिया भी गया, पर उनको जो जानकारी चाहिए थी बैंक के थ्रू, वो मुझे बैंक से नहीं मिल पाई क्योंकि समय भी कम था और अगले दिन ही मुझे वापस मेरी रिटर्न फ़्लाइट थी वहाँ से। कौन सी जगह से निकले हैं पैसे? इसमें मुझे जगह का क्लियर नहीं हो पा रहा, इसीलिए वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में भी इसकी रिपोर्ट दर्ज नहीं हो पाई, क्योंकि मेरे पास जो बैंक से SMS आया उसमें लिखा हुआ है रोजलैंड्स। अब रोजलैंड्स क्या जगह है, कहाँ है? मैंने गूगल पे भी सर्च किया, पर कुछ 5-6 जगह पर अलग अलग जगह रोजलैंड्स हैं, तो अब ये कहाँ है कुछ इसका आइडिया नहीं है। नाम बताएं। अतुल यादव। पिछले दिनों हुई बारिश से ओवरफ्लो हुए आना सागर झील के चैनल गेट खोलने से की जा रही पानी की निकासी आसपास रहने वाले खानाबदोश बच्चों के लिए जान का जोखिम बनी हुई है। झील से नाले में छोड़े जा रहे पानी में ये बच्चे मछली पकड़ने और नहाने के लिए उतर जाते हैं, जो कभी भी तेज रफ्तार से आ रहे पानी की चपेट में आकर डूब सकते हैं और अपनी जान से हाथ धो सकते हैं। आसपास के दुकानदारों के लिए प्रशासन की अनदेखी इस बात की चिंता का विषय बनी हुई है कि अगर प्रशासन इसी तरह मूक दर्शक बना रहा तो यहाँ कोई भी हादसा हो सकता है। गुरुवार के दिन बहुत तेज़ बारिश आई थी, बहुत हालत ख़राब हो गई थी, सब जगह पानी पानी आ गया था और यहाँ भी पीछे भी चद्दर चालू है, बहुत तेज़ रफ्तार से पानी बह रहा है। बच्चे यहाँ जो बच्चे फुटपाथ पे सोते हैं वो नहा रहे हैं, यहाँ पे उनकी ज़िंदगी खतरे में, उनको समझाते हैं, भगाते हैं, वापस आ जाते हैं, नहाते हैं। हम क्या करें, हम तो दुकान लेके बैठे उनको बार बार समझाते हैं, वो नहीं समझते हैं। हाँ, किसी का हाथ पाँव टूट जावे, कोई मर जावे। कल भी एक बच्चा डूबते डूबते बचा है। अब हम क्या कर सकते हैं। कौन सी जगह पर? ये बजरंगगढ़ चौराहा है, बजरंगबली का मंदिर है जी। ये बच्चे कौन से हैं? बच्चे बस यहीं के, ये फुटपाथी बच्चे हैं, यहीं के सोने वाले हैं फुटपाथी। रोज अब देखते तो रोज है पानी भरे, कभी मछलियाँ पकड़ते हैं, नहाते हैं, किसी को लग जावे, कोई मर जावे। हाँ, कोई भी आ सकता हो। हाँ, कभी भी हादसा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इतनी तेज रफ्तार से पानी बढ़ रहा है, जिसको तैरना आता है, स्विमिंग करनी हो, वही मर जा सकता है। अजमेर ट्रक ट्रांसपोर्ट के पदाधिकारियों ने आज जिला कलेक्टर के समक्ष